बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में पंजाब के लिए तफसीली वेदर अपडेट के साथ। पंजाब के मौसम में बड़ी तब्दीली आ गई है और अब बारिशों का एक नहीं दो सिलसिले पंजाब को आइंदा 7 रोज़ के दौरान मुतासर करेंगे। पहला सिलसिला कमज़ोर लेकिन दूसरा सिलसिला ताकतवर होगा और शदीद बारिशों और तेज़ हवाओं के साथ असर अंदाज होगा। तफसील में आगे जाने से पहले अगर आप रोज़ाना की बुनियाद पर मौसम का हाल जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। कहां कहां पर किस शिद्दत के साथ बारिशें मुतवक्के हैं, आज की वीडियो में तमाम शहरों की तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। पंजाब में बारिशों का पहला सिलसिला आज यानी 18 से 20 जनवरी के दौरान असर अंदाज होगा। ये पहला सिलसिला कमज़ोर होगा। ज़्यादातर इलाकों में इस सिलसिले के दौरान मौसम अबरालूद रहेगा। सिर्फ चंद एक मुकामात पर बारिशों का इम्कान है। ताहम बारिशों का दूसरा मगर ताकतवर सिलसिला 21 जनवरी से 23 जनवरी के दौरान असर अंदाज होगा, जिससे मुख्तलिफ मुकामात पर तेज़ तूफ़ानी बारिशें और तेज़ हवाएं भी चलने का इम्कान है। बारिशों के पहले सिलसिले के दौरान 18 से 20 जनवरी के दरमियान रावलपिंडी, इस्लामाबाद, अटक, चकवाल, मरी, जेहलम, मियांवाली और जनूबी पंजाब के चंद इलाकों में कहीं कहीं पर बारिशों के इम्कानात हैं। पंजाब के दीगर इलाकों में मौसम जुज़वी तौर पर अबरालूद रहेगा। ज़्यादातर इलाकों में बारिश का कोई इम्कान नहीं। मौसम खुश्क रहेगा। इक्का दुक्का मुकामात पर बूंदाबांदी के इम्कानात बन सकते हैं। ताहम नाजरीन, 21 से 23 जनवरी के दौरान जुम्मा, हफ्ता और इतवार के रोज़ एक ताकतवर सिलसिला पंजाब में दाखिल होगा। इस सिलसिले के दौरान रावलपिंडी, इस्लामाबाद, अटक, जेहलम, सियालकोट, गुजरात, गुजरावाला, नारोवाल, पसरोर, शक्करगढ़, ज़फ़रवाल में तेज़ और अच्छी बारिशों के इम्कान हैं। बारिश की मिक़दार मुख्तलिफ़ मुकामात पर 50 मिलीमीटर से ज़्यादा रहने की तवक्को है। इस दौरान तेज़ हवाएं भी चलने के इम्कानात हैं, जबकि सरगोधा, खुशाब, मियांवाली, तलागंग, मंडी बहाउद्दीन, कामों की, मुरीद के, लाहौर, फारुखाबाद, ननकाना साहब, साहिवाल, देपालपुर, पाकपतन और ओकारा, चीचावतनी, कमालिया, लिया, बखर और कोह सुलेमान के इलाकों में भी अच्छी बारिशों के इम्कान हैं। फैसलाबाद, चन्योट, जंग, सदर, जड़ावाला, टोबा टेक सिंह, bahawalpur, bahawalनगर, फोर्ट अब्बास, rahimyar खान, खानपुर, deraghazi खान, राजनपुर, मुजफ्फरगढ़, मुल्तान, खानेवाल, विहाड़ी, जहानिया, दुनियापुर, लोधरा समेत जनूबी और वस्ती पंजाब के भी मुख्तलिफ़ इलाकों में मुख्तलिफ़ मुकामात पर हल्की से दरमियानी बारिश और चंद मुकामात पर तेज़ बारिश के इम्कानात हैं। तेज़ और मूसलाधार बारिशों का ज़्यादा इम्कान शुमाली और बालाई इलाकों में है। इस दौरान चंद मुकामात पर शदीद मौसमी हालात जैसे शदीद बारिश जिसकी मिक़दार 100 मिलीमीटर तक पहुंच सकती है, तेज़ तूफ़ानी हवाएं चलने और आसमानी बिजली गिरने जैसे वाक़यात भी बन सकते हैं। जबकि बारिशों के दूसरे सिलसिले के दौरान मरी और गलियात में एक मरतबा फिर शदीद बर्फ़बारी मुतवक्के है। ये थी अब तक की अपडेट। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।